ये लोग दिन दहाड़े कुत्ते को उठा लेते हैं और वहाँ से भाग जाते हैं। कुत्ते का मालिक इन चोरों को देख लेता है और उन दोनों का पीछा करता है। फिर ये लड़का कहता है, गाड़ी तेज भगाबो, लोग पीछे आ रहे हैं। फिर ये लोग आधे रास्ते में गाड़ी छोड़कर भाग जाते हैं। फिर ये दोनों भी उनका पीछा करते हैं और इधर उधर देखकर वापस आ जाते हैं और चोरों की गाड़ी उठाकर भाग जाते हैं। ये लड़का कहता है, इस चल भाई, इस कुत्ते को नहला लेते हैं। फिर ये दोनों कुत्ते को शैम्पू को लगाकर रगड़ रगड़ कर नहलाने लगते हैं। तभी कुत्ते का मालिक आ जाते हैं और उन दोनों को पकड़ लेते हैं। आगे इस लड़के के साथ जो होगा उसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। इंडिया, पाकिस्तान या नेपाल, जहां से भी हो, वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर देना। फिर ये लोग चोरों को खूब मारते हैं।